Brought to you by Agilus Diagnostics. Agilus Diagnostics. जिंदगी में अवरोध बहुत सारे आते हैं, चैलेंजेस होते हैं, लेकिन अगर दृढ़ निश्चय और इच्छा शक्ति हो तो आप सभी चीजों से ऊपर आकर अपनी जो अचीवमेंट है उसको पाने के लिए सारी मेहनत लगा देते हैं और वो चीज़ें मिल भी जाती हैं। अच्छा, एक चीज़ ये है कि हमने देखा है कि हाल फिलहाल में भारत में खेलों के प्रति जो जागरूकता आई है वो बहुत तेज़ी से आई है। तमाम तरीके के खेल भारत में प्रमोट किए जा रहे हैं, चाहे आप एबल्ड हो या फिर आप डिसेबल्ड हो, आपको सुविधा उसी हिसाब से मिलती है, आपको अपॉर्चुनिटीज़ भी आप उसी हिसाब से मिलती हैं। लेकिन एक खिलाड़ी कैसे पक कर निकलता है और अपनी प्रतिभा को सबके सामने लेकर आता है, देश का नाम रोशन करता है, ये जानना बहुत ज़रूरी है। इस वक्त मेरे साथ स्टूडियो में कुछ ऐसे खिलाड़ी हैं जो अपने लिए, अपने देश के लिए बहुत कुछ करना चाहते हैं। हो सकता है कि आपको लगे कि ये खिलाड़ी बहुत अननोन है, इनको कोई नहीं जानता, लेकिन हम आपको बताएंगे ये कौन है। ये देश का तिरंगा लेके चलते हैं और जुनून और जोश से भरे हुए रहते हैं। तो मेरे साथ भारतीय टीम है, व्हीलचेयर की टीम, कप्तान सोमजीत है, मेंबर ऑफ द टीम संदीप, और दूसरी तरफ है श्रीलंका की टीम, उनके कप्तान तुषिता, कोच, और सबसे बड़ी बात कि 55 साल की उम्र में भी अगर आपके अंदर में खेल के प्रति प्यार है तो वो ये है। सर, आपसे शुरुआत करूंगा, व्हाट्स हिज नेम, इफ यू कैन इंट्रोड्यूस हिम। संदुन वासना। सो व्हाट्स हिज एज? ही इज 54 ईयर्स ओल्ड। अब आप समझिए कि 54 साल की उम्र में ये क्रिकेट खेल रहे हैं। और तुषिता, इफ यू कैन यू नो टेल अस द स्टोरी दैट हाउ एग्जैक्टली यू स्टार्टेड प्लेइंग क्रिकेट, गो इट। පාසල් කාලේ මම ක්‍රිකට් පටන් ගත්තා, ඊට පස්සේ ඇක්සිඩන්ට් එක වුණා, ඊට පස්සේ තමයි මට දැන් අවුරුදු දෙකක ඉඳන් wheelchair එකට ටච් කරනවා. Yes. He's saying that he started cricket from school time. So after that he got accident when he was like 18 years old. So are you enjoying the facilities here in India? How is the experience? Yeah, actually it's really great. We should thank first of all like the Samjit Singh, the captain of Indian team. So like we are getting everything, like you know, in the matches time. This is the very first time we are playing in the nights, first time. So the first practices we done before the tournament day. So after that we done like now already we played 3 matches. It's a good experience for us. Like in Sri Lanka we never played a night match, so here we got that opportunity. And also like the hospitality of India, it's really great. It's 100%. It's perfect. Okay, everyone in the team is happy. Yeah, everyone is happy, really happy, because they look after us a lot. That is the most important. They are taking care of us in like match time. Not only match time, when the mornings also, they each and everyone talks to us. Like especially, I want to say like the Indian skipper's sportsmanship, and it's a great thing. Like yesterday match. There was like umpire was giving a single. There was a rule like when the fielder without the wheelchair, he's stopped the ball, and the rule is he have to come to the wheelchair and throw the ball. If he just throwing the ball from out of the wheelchair, that is a penalty. Okay. 5 runs. Okay. So at that time Sri Lanka, our fellows ran only 1 run. So umpire also told like it's 1 run like that, but skipper Somjit Singh, he went to umpire and told, no, it's wrong. This rule is like 5 runs. You have to give 5 runs to Sri Lanka. So it's a great sportsmanship of him. So we have to appreciate that. So thing. he gave him you know a nice example of fair play. That is fair playing. Yeah, he's a very good gentleman. That is the most important thing. Even I said to my boys also yesterday night, that's that type of a cricket we should learn. So it's brilliant. Already we had came in our 4 days. We are having a brilliant time in our life, everyone. Because these guys all the time talking to me, and they say they are doing a lot for us.
That's the truth. As a head coach of the team, I had gone many tours. Even I had visited in England to play my own cricket, county cricket. But I never got this opportunity. The hospitality of India, it's really great. We love India. We love wheelchair India cricket, right? That's the most important thing. That's great. That's really great. Tushita, what is your story? I know, you know, a player goes through a lot of challenges, a lot of sacrifices from the family. But if you can just tell us, what is your story? When did you started? How did you started? What is your, you know, motivation? What is the driving force for you? ඇක්සිඩන්ට් එක වෙලා තාත්තා ජීවිත නතර නැහැ. ඉතින් මේ මේක පටන් ගන්න ගොඩක් දුකින්දා. මොකද අපිට ඒ කාලේ කිසිම දෙයක් තිබුණේ නැහැ. අපි හැමෝගෙම දේවල් ඉල්ලගෙන ෂෙයා කරගෙන හැමෝත් එක්ක මේ බඩු එකතු. ඒ කියන්නේ ලංකාවේ ග්ලව්ස් අනම්මනම් ගොඩක් මිලයි. ඉතින් බැට් එකක් උනත් හරි මිලයි. වීල්චෙයාර් එකක් හරියට නැහැ. ඉතින් ඒ ඔක්කොම අපි එකතු කරගෙන තමයි මේක ගමන ආවේ. ගොඩක් කටුකයි. ඉතින් ගොඩක් දුක්ඉඳලා අද මේ තැනකට ආවා ඉන්දියාවේ. ගොඩක් සතුටුයි ඉන්දියාවේ සෙල්ලම් කරන විදිය දැක්කාම. මේ සැරේ ගිහිල්ලා අපි අනිවාර්යෙන් තනි තනියෙන් ඉන්ඩෝ ප්‍රැක්ටිස් කළා. හොඳ තැනකට ඇවිල්ලා කවදාරි හොඳ තර්ගයක් දෙනවා. Yeah, he's saying that he started cricket when he was like in school time, and he had accident. After that, he started wheelchair cricket, like after 18 years. Now he's having like doing practices more and more, and he's a skipper. So he's doing his best for Sri Lanka cricket. Like he's saying. He already started Indo cricket, to play Indo stadium cricket. So he's saying that he want to do brilliant in the future. That's great, and we wish you all the best. अब बात करते हैं हमारे भारतीय टीम के कप्तान से. सोमजीत जी, आप लखनऊ से आते हैं और यूपी तो क्रिकेट का गढ़ कहा जाता है ना. बड़े भारी भारी नाम जो है वो यूपी के उस धरती से निकले हुए. सोमजीत, आपकी कैसे शुरुआत हुई? और ये भी बताइए कि ये व्हीलचेयर क्रिकेट आज से 5-6 साल पहले बहुत ज़्यादा फेमस नहीं था. मतलब खिलाड़ी को खोज के लाना पड़ता था. आपने भी बड़ा स्ट्रगल किया है, तो कैसे शुरुआत हुई, कैसे सारा कुछ हुआ? सबसे पहले जब मैं कॉलेज में था तो मुझे क्रिकेट का पहले से ही शौक़ था. चाहे वो 2011 का जब हम वर्ल्ड कप जीते थे, 2007 में जब वर्ल्ड कप जीते थे, तो एक पैशन था कि क्रिकेट खेलने को मिले. बट अनफॉर्चुनेटली वो नहीं मिल पाता था ड्यू टू डिसेबिलिटी. लोग खिलाते नहीं थे, बोलते थे चोट लग जाएगी. तो मैं एक न्यूज़पेपर का आर्टिकल मैं पढ़ रहा था, तो उसमें ट्रायल्स के लिए एक इनविटेशन था कि प्लेयर्स जो भी डिसेबिलिटी से हुए हैं, फिजिकल डिसेबिलिटी से, वो उस ट्रायल में आ सकते हैं. तो उस पर जब मैंने पूछा, नंबर था उसमें जो, तो उन्होंने बोला कि आप व्हीलचेयर पे हो, व्हीलचेयर पे क्रिकेट नहीं होता, ये स्टैंडिंग डिसेबिलिटी ट्रायल है. और आप खेलोगे कैसे, क्योंकि ये तो लेदर बॉल से खेला जाता है और आपको चोट भी लग जाएगी. सेम आंसर जो मुझे अपने नेबरहुड में मिलता था, सोसाइटी में मिलता था, तो वो काफ़ी बुरा लगा. धीमे धीमे मैंने ये सोचा कि मेरे जैसे भी बहुत लोग होंगे जिनका एक पैशन होगा क्रिकेट खेलना. बस मेरा उस टाइम भी सिर्फ क्रिकेट खेलना था. तो थ्रू फेसबुक, थ्रू सोशल मीडिया मैंने ढूंढा ऐसे पैरालंपिक के जो फॉर्मर एथलीट थे, टेबल टेनिस के थे, या जो पैरालंपिक में ऑलरेडी खेल रहे हैं एथलेटिक्स में. तो हमने कुछ दो टीम्स बना के एक एग्जीबिशन मैच खेला इलाहाबाद में. उसके बाद धीमे धीमे जब हमें लगा कि ये है, क्योंकि वहाँ पर भी जो सबसे बड़ी मदद जो हमें की है वो मीडिया पर्सन्स ने की थी, क्योंकि वहाँ पे जितने ही मीडिया के लोग थे उन्होंने ये बोला अगर आप इसको अच्छी तरीके से करोगे तो ये एक दिन बहुत बड़ा गेम बन जाएगा डिसेबिलिटी क्रिकेट के फॉर्म में. तो हमने मेहनत की, काफ़ी मेहनत की, लोगों को ढूंढा, लोगों को प्रोफेशनल क्रिकेटर बनाने के लिए हम क्या कर सकते हैं, खुद भी कैसे बन सकते हैं, उस पर हम मेहनत करने लगे. फिर हमारे साथ जुड़े स्क्वाडन लीडर अभय प्रताप सिंह जी, उन्होंने काफ़ी मेहनत की इसको आगे बढ़ाने के लिए, क्योंकि वो एयरफोर्स से खुद रिटायर्ड थे, फौजी हैं, और एक जो जज्बा होता है देश को कैसे रिप्रेजेंट करने का वो उनको पहले से पता था. तो उनके साथ हैं, फिर धीमे धीमे रवि सर, रवि चौहान सर, उनके साथ भी हम, क्योंकि वो स्टैंडिंग डिसेबिलिटी क्रिकेट के जनरल सेक्रेटरी थे, पर हम आपस में चीज़ें करते थे क्योंकि मकसद एक ही था कि एक फॉर्म ऑफ डिसेबिलिटी क्रिकेट, एक ही स्थान, एक ही तरीके के जो सम्मान है जो बाकी देश के खिलाड़ियों को मिल रहा है, वो सभी डिसेबल्ड खिलाड़ियों को मिले जो क्रिकेट खेल रहे हैं. तो इन सभी की मेहनत से जो आज आप देख रहे हो कि प्रोफेशनल इंडिया में 2500 से ज़्यादा व्हीलचेयर क्रिकेटर्स हैं,
जो काफ़ी ज़्यादा डोमेस्टिक क्रिकेट खेलते हैं साल भर में, जिस वजह से टॉप 16 प्लेयर जो अभी आप जो सीरीज ऑनगोइंग सीरीज जो हमारी जा रही है उसमें हैं। अच्छा सोमजीत एक चीज़ और, क्योंकि इतना आसान नहीं रहा होगा है ना आपको प्लेयर्स को इकट्ठा करना और सबको कन्विंस करना कि हम व्हील चेयर पर बैठ के क्रिकेट खेल सकते हैं, आज आप कैसे देखते हैं पिछला 5 साल और आज आप टीम के कप्तान भी हैं, इस चेंज को कैसे देखते हैं और क्या सोसाइटी ने एक्सेप्ट कर लिया है, लोगों को अच्छा लगता है? जी हाँ, कल ही जो हमारा मैच था ग्राउंड में जो लोग भी आ रहे थे, जब संदीप बैटिंग कर रहा था और जिस तरीके से जब श्रीलंका भी बैटिंग कर रही थी, लोग इंजॉय कर रहे थे, लोग देख रहे थे, अपने अपने फ़ोन से उसको रिकॉर्ड कर रहे थे, वो मूवमेंट्स रिकॉर्ड कर रहे थे, तो कहीं ना कहीं एक्सेप्टेंस आ गया है। बस अवेयरनेस की कमी थोड़ी बहुत जो रह गई है वो थ्रू मीडिया थ्रू स्पोर्ट्स तक वो पूरी हो जाएगी। बस हमें क्या करना है, हमें क्रिकेट खेलते रहना है, जो हमारा मेन है वो है क्रिकेट, वो बंद नहीं होना चाहिए, हमें रेगुलरली क्रिकेट खेलना चाहिए, अच्छे प्लेटफॉर्म पे खेलना चाहिए, जिससे धीमे धीमे ये आगे बढ़ता रहेगा। अच्छा एक चीज़ और, उससे पहले मैं संदीप पे जाऊँ आपसे, बस चूँकि आप टीम के कप्तान हैं, जब आपको वो न्यूज़पेपर आर्टिकल के से जरिए से पता चला, आपने फ़ोन कॉल भी किया, बताया गया कि नहीं आप चूँकि व्हील चेयर पर खेलेंगे इसलिए पॉसिबल नहीं है, वो डीमोटिवेशन था या एक्चुअली वो मोटिवेशन था, या आपको लगा कि नहीं ये रास्ता बनने हुआ है, रास्ता खुद बनाऊंगा? वो बहुत बड़ा मोटिवेशन था मेरी लाइफ में, क्योंकि डीमोटिवेशन तो मुझे कोई वर्ड लगता ही नहीं है, इसलिए नहीं लगता, मुझे पता है मेरी कंडीशन आज के टाइम पे क्या है और किस तरीके से लोग मुझे देखते हैं, लेकिन अगर मैं उसको ज़िद पे ना लेके उसके लिए एक रास्ता ढूंढूं सही तरीके से उसको करने का, तो वो एक मोटिवेशन के ही पार्ट में आएगा और वो हमने करके दिखाया है। 2500 जब व्हीलचेयर खिलाड़ी आप पूरे इंडिया में डोमेस्टिक क्रिकेट पे खेलते हैं, 16 खिलाड़ी जब भारतीय टीम में खेल रहे हैं, तो एक मोटिवेशन का ही पार्ट है मेरे लिए। बिल्कुल ठीक बात है, और इसी तरह की मोटिवेशन एक्चुअली सभी को चाहिए। संदीप अभी अभी इन्होंने अपना पहला शतक जो है वो पूरा किया है और वो भी सिर्फ 24 गेंद पर इन्होंने शतक मारा है। भाई मतलब क्या कल करना क्या चाह रहे थे आप? मुझे तो लग रहा था कि और ना शानदार आप कर सकते हैं। सर वो ही हमारी टीम प्लानिंग थी सर, भाई अच्छा खेलना है, लेकिन बॉल अच्छे से बल्ले पर आ रही थी, तो हमारी यही थी भाई अगर बॉल अच्छे से आएगी तो हम मार के खेलेंगे, अगर बॉल फंस के आएगी तो थोड़ा धीरे खेलेंगे, बस यही था। हमने टीम कैप्टन ने हमने सब ने यही प्लानिंग की थी और उसको हम पूरा करने में कामयाब रहे। 2020 से आप क्रिकेट खेल रहे हैं व्हील चेयर पर, लेकिन संदीप को एक नॉर्मल मतलब गाँव के, आप कैथल से आते हैं जी, सही है ना, तो वहाँ के गांव में क्रिकेट खेलना और प्रोफेशनली क्रिकेट खेलना, ये कैसे हुआ? सर बचपन में जब मैं सचिन तेंदुलकर, वीरेंद्र सहवाग इनको खेलते हुए देखकर ही बड़े हुए हैं हम, तो हमारे मन में था यार हमें भी क्रिकेट खेलना है, तो मैं गांव के बच्चे खेलते थे उनके पास गया, तो उन्होंने खिलाने से मना कर दिया, भाई ये तो हैंडीकैप है यार, ये कैसे फील्डिंग कैसे करेगा, बैटिंग कैसे करेगा, इसे अगर बॉल लग गई तो ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी, तो बहुत बार गया मैं उनके पास, उन्होंने मना कर दिया, लेकिन फिर भी मैंने हिम्मत नहीं हारी, मैं अकेले से प्रैक्टिस करता था, पहले हमारे पास बैट नहीं होता था, तो इधर उधर से कहीं से डंडा उठा लिया, तो पन्नी नहीं होती है उसके जला के हम बॉल बनाते थे, पन्नी को जला के उसको ऐसे बहुत सारी पन्नी को इकट्ठा करके जला के अच्छा उसको बॉल बना के उनके साथ प्रैक्टिस की, तो धीरे धीरे गांव वालों ने भी साथ के खिलाड़ियों ने भी एक्सेप्ट करना शुरू कर दिया, अपनी टीम में साथ रखने लग गए, वो अलग बात है कि शुरू में बॉलिंग नहीं देते थे, बैटिंग देते थे, बस टीम के साथ ही रहना, हम उसी में खुश थे भाई, इनके बैट को छू कर देखते हैं कैसे अच्छे वाला बैट रखते थे वो, तो धीरे धीरे उनके साथ प्रैक्टिस करके तो अपने गेम में सुधार होता गया, तो मैंने शुरू किया, तो मुझे पहली बार पता चला कि व्हील चेयर क्रिकेट होती है 2019 की लास्ट की बात है सर, मैंने सोनीपत से खेलना शुरू किया, वहाँ ट्रायल देने के लिए गया, वहाँ पे अच्छी परफॉर्मेंस हुई, तो उसके बाद मेरा हरियाणा टीम में सिलेक्शन हुआ, तो वहाँ पर अच्छी परफॉर्मेंस होती गई, तो उनके बाद कैप्टन ने देखा मुझे खेलते हुए, तो मेरा जोनल में सिलेक्शन हुआ, इंडिया बी के मैच थे, वहाँ पे अच्छी परफॉर्मेंस हुई, फिर जोनल में फिर अच्छी हुई, तो बांग्लादेश के खिलाफ मेरी सिलेक्शन हुई इंडिया टीम में, वहाँ पर अच्छी परफॉर्मेंस हुई, वहाँ भी मैं मैन ऑफ द सीरीज बना था, तो ऐसे जर्नी चलती रही सर, लेकिन यहाँ पर पहुँचने के लिए मतलब बहुत सी प्रॉब्लम फेस हुई है सर। मैं वही पूछना चाह रहा था, क्योंकि यार इतना आसान नहीं होता है ना, कोई भी एथलीट हो, कोई भी A to Z, उन सबको कुछ ना कुछ स्ट्रगल्स करने ही पड़ते हैं। संदीप के लाइफ का क्या स्ट्रगल था?
बहुत स्ट्रगल किया है सर। मैं बिल्कुल ही मतलब मिडिल से भी नीचे फैमिली से बिलोंग करता हूँ, मतलब हमारे घर की कंडीशन ऐसी नहीं थी। हम दो भाई चार बहनें हैं हमारी, तो इतने बच्चों का पालन पोषण भी बहुत मुश्किल हो जाता है। तो शुरू में जब मैं खेलने के लिए बाहर जाता था तो घर में आने जाने के लिए पैसे नहीं होते थे, इधर से चाचा से मांग लिए या दोस्तों से मांग लिए, ऐसे किराया निकल जाता था। तो फिर तो ऐसे ही सर बहुत स्ट्रगल किया है, तो इक्विपमेंट के लिए बहुत स्ट्रगल किया है। अच्छा बैट नहीं होता था तो डंडे के साथ ही लकड़ी के साथ खेलते थे। सही बात है, लेकिन आज देखिए कि चीज़ें बदल गई हैं। आज संदीप ने भले ही उस वक्त डंडे से खेला, लेकिन इन्होंने अपना कहते ना कि आत्मविश्वास नहीं खोया, और सोसाइटी में ये था कि यार मुझे बताना है लोगों को कि भाई हम भी इसी सोसाइटी का हिस्सा हैं और हमको भी वैसा ही ट्रीटमेंट चाहिए। एक लास्ट सवाल मैं पूछना चाहूँगा। सो इफ़ यू कैन जस्ट टेल आवर व्यूअर्स, ही इज़ 54, ही ऑल्सो प्लेड पैरालंपिक्स, इज अ पैरालंपियन, सो how is managing everything in this, for is it like age is just a number for him? Unne vayase vayase number ekata geela hanuwa samanya vidiyata number ekda avurudu 54 ekata geela to amen kreeda karanne para olympic ekata geela vayase kiyanne number ek vitarai neida kiyala hanuwa oh ekena adasak kiyanne oh ma mama kreeda patan gannawora mara vayasa avurudu 16 और दंग और तीस गान तीस पाँच भीतर दंग क्रीडा में ये दिला इन जीवित वायसे बाग वैडिकाल क्रीडा भी तमाम ये दिला तीन मंगिता ने मैं हेम क्रीडा कि लभन फंडरे अंतिम काल तमें मट क्रिकेट टोल्टा संबंध तब चुट्टी काल क्रीडा कर मे कत्में दादा तीन ऐ थिंक अरे लभन पड़ी कल क्रीडावट लभन मे आसाव हिंदाई ये सदा गीय कैपवीम हिंदाई तमें मे क्रिकेट सदा तेना या दट ही सेइंग ही स्टार्टेड हिज स्पोर्ट्स वेन ही वॉज लाइक 16 सो आफ्टर 16 ही जस्ट डन मेनी स्पोर्ट्स लाइक बॉडी बिल्डिंग एंड या power lifting, like so those kind of like marathon those sports so he started cricket recently, so actually age is a number, he's saying just a number, so he have to play for some time cricket. This is the last sports he's doing now at the moment, so he want to do like another 2-3 years. After that, he's going to stop cricket talk. No, don't stop. Don't stop. You can play. I know that you are really fit. And all the very best to the Sri Lankan team. And आप लोगों को भी, हमारे भारतीय टीम को भी बहुत बहुत शुभकामनाएं. ये सीरीज बहुत कॉम्पिटिटिव है, मुझे पता है. लेकिन आप लोग समाज में और भी अच्छा करेंगे, देश के लिए भी और भी अच्छा करेंगे. और अगेन बस ये चीज़ है कि हम लोग जो बाहर से खड़े होकर देखते हैं वो भी अब इनके लिए तालियां बजाएं और इनको जितना भी सपोर्ट कर सकते हैं उतना करें, तभी हमारे देश में क्रिकेट को या फिर खेलों को इक्वलिटी मिलेगी। तो इस एपिसोड में फिलहाल के लिए इतना ही, लेकिन वर्ल्ड कप ऑन है, T20 वर्ल्ड कप चल रहा है, इसकी अपडेट आपको मिलेगी कहाँ से, सीधा न्यूयॉर्क से और फ्लोरिडा से, विक्रांत सर वहाँ पर हैं, सारी जानकारी आपको वहाँ से आएगी। इस एपिसोड में फिलहाल के लिए मुझे इजाजत दीजिए, थैंक यू। बहुत लंबा हो गया इंतजार, क्या फाइनली इस बार वर्ल्ड कप जीतने का सपना हकीकत में बदलेगा? वर्ल्ड कप की सारी कवरेज हमारे और आपके साथ कहाँ, स्पोर्ट्स तक यूट्यूब, स्पोर्ट्स तक ऐप और स्पोर्ट्स तक वेबसाइट पर सीधी कवरेज अमेरिका और वेस्ट इंडीज से।